दोस्तों नमस्ते। दोस्तों आज हम न्यू पराठे हम बाज़ार से लेके आते हैं उसकी फिटिंग के बारे में बताने जा रहे हैं आपको। तो ये पराठा है हमारे पास, देख लीजिए हमने न्यू बाज़ार से लिया है। तो अब हम इसकी फिटिंग देख लीजिए करने वाले हैं आपकी आंखों सामने। तो बने रहिए हमारे साथ, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो अब हमारा पाइप कंप्लीट है। अब हम इसका नीचे का जो स्टैंड है वो कसने वाले हैं। के बाद हमें गिलास से थोड़ा थोड़ा टाइट कर लेना होता है। अब हमारा स्टैंड पूर्ण रूप से कंप्लीट हो गया है। अब हम मोटर कसने वाले हैं। मोटर के यहाँ पर ये देख लीजिए, यहाँ पर ये सिस्टम दिया गया है। तो यहाँ पर हम इसको घुमा के कसेंगे। अब हमारा अगला स्टेप है जो जाल कसने का है। तो हम पहले नीचे वाले जाल लगाएंगे और ये आपको ध्यान रखना है कि अप की साइड, ये जो अप की साइड है तो जो पकड़ने वाले अप की साइड है, आपको ऊपर की साइड को थोड़ा प्रेस करना है। इसके बाद चारों जो चाकी है वो लगा लेंगे। इसके बाद हमें फर कसनी होती है, यानी ब्लेड, चाहे ताड़ी बोल दो, वो कसनी होती है। यहाँ पर ये देख लीजिए, एक यहाँ पर लोग की तरह खांचा दिया गया है। ये आपको सीधे रखना होता है, इसके अंदर फिटिंग होनी चाहिए। ये आपको बहुत ही विशेष तौर से ये आपको रखना होता है। ये देख लीजिए। दोस्तों ताड़ी बहुत ही नाजुक है, आप आराम से लगाएं और धीरे से उसे प्रेस कर लीजिए। एकदम धीरे से प्रेस कर दीजिए और आगे ये उल्टी चूड़ी का जो जगमट है ये आप लगा लीजिए। इस तरह से ताड़ी घुमा दीजिए, आप ऑटोमेटिक ये कस जाएगा। नेक्स्ट जाली लगाने के लिए दोस्तों हमें सबसे पहले रिंग को टाइट थोड़ा करना होता है। हम थोड़ी सी रिंग को टाइट करके इसमें फिटिंग करेंगे।